इस महीने की फजीलत कमोबेश हम सब के सब आशना हैं, किसी न किसी हद तक इबादात के हवाले से, मुनाजात के हवाले से, दुआओं के हवाले से। कबल इसके कि बाकायदा चंद मारूज़ात अपने आप के सामने रखूं, माजरत तलब करूंगा आप लोगों से कि हमसे पहले अभी तकरीर तमाम हुई नहीं और हम आ गए, आप लोगों ने सांस लिया नहीं और दूसरी तकरीर शुरू हो गई। बहरहाल वक्त क्योंकि कम है, ज़्यादा इंशाल्लाह आपको जो है मैं परेशान नहीं करूंगा, ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। चंद चीज़ें इस महीने के हवाले से आपके सामने रखना मकसूद है और वो भी एक ख़ास हदफ के तहत, और वो हदफ इंसान साजी है। इंसान का अपने आप को किस तरह से करार देना है, किस तरह से खुदावंद आलम के सामने हम और आप हाजिर हों इस महीने में, ताकि पूरे साल अपने आप को उस तरह से करार दें जिस तरह से खुदा अल्लाह ने चाहा है। अज़ान मन माह रजब की नस्बत, माह शाबान की नस्बत और माह रमज़ान की नस्बत जो मारूफ है और जो मशहूर है वो यही है कि ये तीनों महीने इबादत के और इताअत के और परस्तिश इलाही के महीने हैं। मगर सवाल ये है कि क्यों हम बंदगी करें, क्यों परस्तिश इलाही करें और क्यों मुतीए परवरदिगार अपने आप को करार दें। इस तीन क्यों का जवाब यही जो आयत करीमा मैंने आपके सामने पढ़ी सरनामा कलाम में सूरह बकरा की आयत नंबर 21 है, जाकर ज़रूर मुलाहिज़ा करें। खुदावंद मन्नान इस आयत करीमा के ज़रिए से मुझे और आपको आगाह कर रहा है कि हमारी बंदगी करो ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ। बहुत मुख्तसर बहस करूँगा गुफ्तगू। लअल्लकुम तत्तकून कहकर खुदावंद आलम ने मुझसे और आपसे ये कहा है कि मेरे बंदे हो जाओ, बंदगी को अंजाम दो, मेरे मुती बंदे हो जाओ ताकि मैं तुम्हें अहले तकवा करार दे सकूं। हम सब की आरज़ू यही है, चाहे मर्द हो या औरत, हजरात हो या ख़वातीन, सबकी देरीना आरज़ू हमारी यही है कि हम मुत्तकी हो जाएं। लेकिन खुदावंद आलम ने इस आयत करीमा में मुत्तकी होने की शर्त करार दी है उसकी बंदगी को अंजाम देना, उसके नस्बत इताअत को अंजाम देना। अज़ान मन इबादत क्या चीज़ है क्या नहीं, मुख्तसर तौर पर आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहूँगा कि इबादत वसीला है एक ख़ास हदफ का, और उस वसीले की नस्बत खुदावंद आलम ने कोई वक्त की या जगह की कैद नहीं लगाई कि किस वक्त या किस मकाम पर उस बंदगी को अंजाम दिया जाए
تاکہ نتیجہ تقویٰ کی صورت میں سامنے آئے۔ لیکن خداوند عالم کیونکہ کریم ہے اور رحیم عزیز ہے اور غفور ہے اور غفار، ان بندوں کی نسبت خوب جانتا ہے کہ یہ بندے کبھی دانستہ کبھی نادانستہ خطاؤں کو انجام دیں گے۔ لہذا خود خداوند عالم نے ہم انسانوں کی خلقت سے پہلے اپنے آپ کو غفور اور رحیم قرار دیا ہے۔ جب ہم سے اور آپ سے خطا ہوتی ہے اور بھول ہوتی ہے تو خداوند عالم اپنے اس غفوریت کو، اس رحیمیت کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اور آپ کو معاف کرتا ہے۔ اب توجہ کا طالب ہو، کس طرح سے معاف کرتا ہے، اس کا انداز کیا ہے، وہ کیوں کر جو ہے ہمیں اور آپ کو معاف کرتا ہے؟ اس کا جواب ہے، پورے سال میں اس نے کچھ موقع ایسے فراہم کیے ہیں ہم انسانوں کے لیے کہ ان مواقع پر خداوند عالم نے ہم سے اور آپ سے صرف ایک ہی چیز کا تقاضا کیا ہے، توجہ توجہ اور توجہ۔ کہا اگر توجہ کرو گے ان اوقات میں تو میں تمہیں تمہاری حقیقی صورت کو اسی دنیا کے اندر بتلا دوں گا کہ تمہاری حقیقی صورت کیا ہے۔ بات آئیے تو سنیں، انسان کی حقیقی صورت ملکوتی ہے، روحانی ہے اور معنوی۔ وہ ملکوتیت، وہ روحانیت اور وہ معنویت کہ جس کا شاید ہم اور آپ تصور نہ کر پائیں، انسان اس عظمت کا حامل موجود ہے۔ اگر چاہے تو اپنے آپ کو اسی روئے زمین پر رکھتے ہوئے اس مقام پر پہنچا سکتا ہے کہ جو بلندی اور کمال انسانی کا مقام ہے۔ خود امیر المومنین کا بیان ہے نہج البلاغہ میں، نہج البلاغہ میں مولا کا ارشاد ہے کہ یہی انسان ہے کہ جو اتنا پست ہے، اتنا پست ہے کہ اپنے آپ کو حیوان سے بھی جو ہے کم تر قرار دیتا ہے، لیکن یہی انسان ہے کہ اتنا بلند ہوتا ہے کہ ملک سے بھی زیادہ بلند۔ لیکن بے شرطہا و شروطہا ہے، اور وہ شرط اور شروط کیا چیز ہے، کون سی شرائط ہے؟ آسان زبان میں رجب کا مہینہ، شعبان کا مہینہ عزیزوں، وہ ان شرائطوں میں سے ایک شرط ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان یعنی ہم اور آپ اس مقام پر پہنچ سکتے ہیں۔ یہاں پر اپنے آپ کو روک کر ایک بات کو عرض کرتا چلوں، درست ہے ماہ رجب میں مختلف مناجات ہیں، مختلف دعائیں ہیں، مختلف اعمال کی انجام دہی ہے۔ ابھی شب جمعہ گزری، لیلۃ الغائب، اس کے اعمال آپ نے حتماً انجام دیے ہوں گے، لیکن ان اعمال کی انجام دہی، ان مناجات کی انجام دہی، ان دعاؤں کا پڑھنا، ان نمازوں کا انجام دینا، آخر خاطر خواہ ہماری زندگی میں ہم نتیجہ دیکھتے ہیں یا نہیں؟ دوسرے الفاظ میں، آیا ہمیں جو ہے اس کا نتیجہ نظر آ سکتا بھی ہے یا نہیں؟ بالکل نظر آ سکتا ہے، لیکن کس صورت میں اور کس طرح سے؟ چند دقیقے میں آپ کے لوں گا، ایک چھوٹی سی روایت آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا، اور وہ روایت ہے حدیث معراج کا ایک حصہ ہے، ضرور نوٹ ڈاؤن کریں، ذہن نشین کریں اسے، تاکہ جو ہے ہمیں ہماری زندگی میں کام آئے، اور خاص طور پر یہی ماہ مبارک رجب کہ جس کے لیے یہ عنوان قرار دیا گیا آج کی نشست کا، ہم اور آپ تھوڑا سا اس حدیث کے سائے میں سوچ سکیں کہ ہم کیا ہیں، کیا ہونا چاہیے تھا اور کیا نہیں ہوئے۔ رسول اسلام جب معراج پر تشریف لے گئے تو خداوند عالم نے رسول سے، اپنے نبی سے گفتگو کرنا شروع کی، جبکہ رسول نے بھی گفتگو فرمائی، لیکن ایک مرحلہ وہ آیا کہ جب خداوند عالم نے رسول سے گفتگو کرنا شروع کی، یا احمد اتدری متى یکون العبد عابدا، بہت توجہ کیجیے گا، اے احمد
क्या तुम जानते हो, क्या तुम्हें मालूम है कब एक आब्द अपने आप को आबिद करार देने में कामयाब होता है? आसान ज़बान में, एक इंसान अगर चाहे, ए मेरे हबीब, मेरा बंदा होना आबिद करार देना चाहे अपने आप को, तो किन शराइत की बुनियाद के ऊपर अपने आप को आबिद करार दे सकता है? रसूल इस्लाम ने फरमाया, ला या रब्बे बरेलाहा, मुझे नहीं मालूम किस तरह से एक आब्द अपने आप को आबिद करार देने में कामयाब हो सकता है। फौरन बिला किसी फासले के खुदावंद आलम ने जवाब दिया, इज्तमा फीहि सबउ खिसाले, जब किसी बंदे में सात खसलतें जमा हो जाएं, उस वक्त उस इंसान को मैं अपना बंदा करार देता हूँ। ये खुदा ने कहा। यहाँ मैं अपने आप को रोकूंगा हदीस को आगे बढ़ाने से पहले। माह रजब में हम और आप इस वक्त मौजूद हैं, माह रजब है। इस माह रजब का किरदार हमारी ज़िंदगी में किस तरह से हो सकता है, यानी दूसरे अल्फाज में ये माह रजब अगर रोल प्ले करना चाहे हमारी ज़िंदगी में, तो किस तरह से रोल प्ले करेगा? आया खाली ज़ाहिरी मुनाजात को पढ़कर, दुआओं को अंजाम देकर, इबादात को अंजाम देकर, या नहीं इन्हीं दुआओं के ज़रिए से मुझे और आपको उन शराइत को पाना है, उन कवानीन को पाना है कि जिन कवानीन की रोशनी में मुझे अपने आप को देखना होगा कि मैं बंदा हूँ या नहीं। आप अपने आप को मुलाहिज़ा करें कि आप खुदा के मुती परवरदिगार, मुती परवरदिगार हैं या नहीं, खुदा के जो है बंदे हैं या नहीं। इन तमाम चीज़ों को मुलाहिज़ा करने के लिए इस हदीस को ज़रूर मुलाहिज़ा करें। मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि खुदावंद आलम ने एक एक करके सात चीज़ों को बयान किया है। मैं जल्दी से कहकर आगे बढ़ जाऊँगा ताकि दूसरे मतलब हों का। ए अहमद, सबसे पहली चीज़ कि जो किसी इंसान को बंदा बनाने में मुआविद साबित होती है, वह है वरा यानी तकवा। मैं यहीं पर ही अपने आप को रोकूंगा थोड़ी सी देर के लिए। शायद आप में से जो अहले मुताला हैं, इंशाल्लाह सबके सब अहले मुताला होंगे। एक लफ्ज़ है वरा, एक है तकवा। कॉमनली दोनों को यूज़ किया जाता है एक ही माना में, कि जिसको हम कहते हैं उर्दू ज़बान में परहेज़गारी, जबकि दोनों में ज़मीन का आसमान फ़र्क है। हदीस के ज़रिए से इस फ़र्क को बयान करके आगे बढ़ जाऊँगा। वो ये कि अमीरुल मोमिनीन से दरियाफ्त किया गया, या अमीरुल मोमिनीन मल वरा, वरा क्या चीज़ है? तो मौला ने जवाब दिया एक ही सेंटेंस में, एक ही जुमले में। मौला फरमाते हैं कि जहाँ पर तकवा की सारी हद आकर, यानी तकवा की हुदूद तमाम हो जाए, उसके बाद वरा शुरू होता है। तकवा मुख्तलिफ मरातिब हैं, दराजात हैं उसके। जहाँ पर आकर तकवा की हद तमाम हो जाए, वहाँ से वरा शुरू होता है। इस हदीस के बिल्कुल आगाज़ में पहली चीज़ जो खुदावंद आलम ने मेराज में अपने हबीब से कही, किसी बंदे को बंदा होने के लिए कौन सी चीज़ दरकार है, का उसका साहिब वरा होना ज़रूरी है। यानी अहले तकवा तो होना ही है, लेकिन साहिब वरा भी होना है। अब साहिब वरा को आसान ज़बान में मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दूँ कि अगर कोई शय हराम काम, कोई शय, कोई चीज़ हमारे और आपके सामने आए खाने की, पीने की, ओढ़ने की, या सोचने के लिहाज से, तो मुझे और आपको अगर शक हो जाए कि ये हराम है या हराम नहीं, ये काम हराम है या हराम नहीं, इस लिबास को हम पहने या ना पहने, नहीं मालूम इसका साहिब, इसका मालिक राज़ी है या नहीं, ये खाना जो हमारे सामने आया है ये हलाल है या हराम, या ये कि खाना हलाल है मगर ये किसका है, राज़ी है या नहीं, अगर हम और आप इस काम को अंजाम देने से रुक जाएं, ना खाएं, ना पहने, या वो काम अंजाम ना दें कि जहाँ पर शक हो रहा है, इसे कहा जाता है वरा, यानी शुबहनाक जो है मरहला है।
خداوند عالم نے کہا کہ اے حبیب سب سے پہلا مرحلہ ورا کا ہے، کہ جو شخص جو ہے بہت محتاط ہوتا ہے، مختلف کاموں کو انجام دینے میں، کہ وہ میرا بندہ ہے، کہ بارے لہا دوسری کون سی چیز ہے کہ جس کے ذریعے سے تو کسی کو اپنا بندہ قرار دیتا ہے، کہ خوف، خوف میری ذات کی نسبت خوف ہو اس کے دل میں، اگر خوف ہے تو میں اسے بندہ قرار دیتا ہوں، کہ بارے لہا تیسری چیز کون سی ہے، کہ حیا، شرم و حیا کا پیکر ہونا چاہیے اسے۔ اب یہ حیا کیا چیز ہے، تھوڑی سی دیر کے لیے رکیں گے یہاں پر، یہی ماہ مبارک رجب ہے، مجھے اور آپ کو اس ماہ مبارک رجب سے حیا ہونی چاہیے، بہت توجہ کیجیے گا، بہت سوچ سمجھ کے جملے دے رہا ہوں، یہ ماہ مبارک رجب مگر دیکھتا ہے، مگر سنتا ہے، مگر سمجھتا ہے، شرم تو اس کے سامنے ہونی چاہیے کہ جو ہماری حرکتوں کو ملاحظہ کرتا ہو، جو ہماری آواز کو سن سکے، جو ہماری نگاہوں کو ادھر سے ادھر جاتے ہوئے ملاحظہ کر سکے، جو ہماری حرکتوں پر نگاہ کر سکے۔ مگر رجب اس کے اندر جان ہے، مگر رجب اس کے اندر روح ہے، مگر رجب کوئی موجود ہے ایسا کہ جو صاحب فکر ہو، صاحب سوچ ہو یا نہیں؟ جواب ہے مختصر لیکن جامع، بالکل رجب صاحب ہوش و حواس ہے۔ دلیل بہت ہی آسان، سامنے کی ممکن ہے آپ کی جو ہے نگاہوں سے وہ مطلب گزرا ہو لیکن توجہ نہ فرمائیے، رجب کی نسبت طے ہے یہ حدیث کے ذریعے سے کہ یہ شہر اللہ ہے، اللہ کا مہینہ ہے، اور اللہ کا مہینہ ہونا کوئی معمولی بات نہیں ہے، ایکسٹرا آرڈنری ہے۔ اس مہینے میں خداوند عالم توجہ کرتا ہے اس مہینے کے ذریعے سے اپنے بندوں کی حرکات پر، کہ کس طرح سے کون سا عمل انجام دیتے ہیں، کیا کرتے ہیں۔ لہذا تیسری چیز خداوند عالم نے جو قرار دی، کہا اے حبیب میں اپنے بندے کو اس وقت بندہ کہتا ہوں کہ جب صاحب حیا ہو، حیا یستحی بہی منی فی الخلا، مجبور ہوں میں کہ اس عربی سینٹنس کو ادا کروں کہ جو حدیث معراج کا حصہ ہے، بہت توجہ کیجیے گا، اس جملے کا مطلب کیا ہے۔ بسا اوقات ممکن ہے آپ کے ساتھ بھی پیش آیا ہو، ہمارے ساتھ بھی پیش آتا ہے، ہم سب انسان ہیں، خلوت ہے، کوئی بھی نہیں ہے، لیکن گناہ کا موقع مل رہا ہے۔ خدا کہتا ہے اس حدیث میں حیاء ان یستحی بہی منی فی الخلا، کہ اگر کسی شخص کو، کسی انسان کو، مرد ہو یا عورت، خلوت ہے، کوئی بھی دیکھنے والا نہیں، کوئی سننے والا نہیں، ایک مرتبہ گناہ کا موقع اسے ملتا ہے، جی چاہتا ہے گناہ کر گزرے، مگر ایک مرتبہ رک جاتا ہے، میری عظمت کو دیکھ کر میرے وجود کا احساس کرتے ہوں گے۔ کہا احمد جو شخص میرے وجود کا احساس کرتے ہوئے رک جائے، کہ وہ میرا بندہ ہے، اس لیے کہ مجھ سے شرم محسوس کی اس نے کہ میرے حضور میں گناہ کرے وہ۔ جناب یوسف کا تو قصہ یاد ہے، جناب یوسف نے کیا کہا تھا زلیخا سے، وہ یہی کہا تھا کہ میں اس خدا کا معتقد ہوں کہ جو نہ جسم رکھتا ہے نہ جسمانیات، مگر دیکھتا ہے، مگر سنتا ہے۔ عزان من رجب کا مہینہ دیکھتا ہے، رجب کا مہینہ سنتا ہے، رجب کا مہینہ ہمیں اور آپ کو احساس کرتا ہے۔ اگر میں اور آپ خدا کی بندگی کرنے میں اس طرح سے کامیاب ہو جائیں تو
तो रजब ने अपना रोल प्ले किया हमारे वजूद पर। अगर 100% ना कर सके काम तो 1% एक कदम आगे बढ़ाएं, 2 कदम आगे बढ़ाएं, 3 कदम आगे बढ़ाएं। पूरे साल हमने और आपने मुख्तलिफ मौक़ों पर जब गुनाह का मौका आया कर गुजरे, गफलत की हमने, मगर अब माह मुबारक रजब आया है। सिर्फ रजब को रजब जानकर इस लिहाज से कि शहरुल्लाह है कि इसकी आंखें हैं और इसके कान, जिस तरह से खुदा समी है और बसीर, रजब भी समी है और बसीर। अगर हमने और आपने ये एहसास कर लिया, मैं आपको गारंटी देता हूँ, अगर चार्जेस हो हम बच जाएंगे। जितना बचेंगे उतना औच पर जाएंगे, जितना अपने जो है पहलू को बचाएंगे, जितने अपने हम दामन को अपने बचाएंगे आलूदा होने से, गुनाहों की आलूदगी से, उतना हम औच पर जाएंगे। ये याद रखिए, बात आइए सुनते जाइए, वक्त नहीं है हमारे पास। अमीरुल मोमिनीन का बयान है नहजुल बलागा में भी और बिहाउल अनवार में अल्लामा मजलिसी इसको कोट करते हुए नज़र आते हैं, वो रिवायत अभी बाकी है हदीस मेराज, उसे कंप्लीट करके जाऊँगा। मौला क्या फरमाते हैं, मौला फरमाते हैं तअत्तरु, बहुत गौर से सुनिएगा, बहुत ही लजीज मीठी और शीरीन हदीस है। तअत्तरु बिल इस्तिगफार ला तफ़ज़हन्नकुम रवायहुज़्ज़ुनूब। मौला फरमाते हैं का अपने आप को मुअत्तर करो, अपने आप को मुअत्तर करो, खुशबू लगाओ, खुशबू, ए मौला कौन सी खुशबू, कैसी खुशबू। का तअत्तरु बिल इस्तिगफार, का इस्तिगफार से अपने आप को मुअत्तर करो, तौबा से अपने आप को मुअत्तर करो और खुशबूदार। कहे मौला क्यों, क्या ज़रूरत है खुशबू लगाने की। मौला का जो है बात का हिस्सा सुने कलाम का, ला तफ़ज़हन्नकुम रवायहुज़्ज़ुनूब, ताकि गुनाहों की बदबू तुम्हें रुसवा ना करे। गुनाहों की बदबू, ला तफ़ज़हन्नकुम रवायहुज़्ज़ुनूब। अज़ान मन, हम जो गुनाह अंजाम देते हैं दानिस्ता न दानिस्ता गफलतन, ऐसा नहीं कि गुनाह अंजाम दिया आया और गया, बल्कि वो रह जाता है। गुनहगार इंसान के वजूद से एक बदबू सादिर होती है, बदबू निकलती है, वजूद में आती है, जिससे उसका अतराफ और ख़ुद वो दानिस्ता या ना दानिस्ता जानता है, बेजारी का एहसास करता है। यह है अमीरुल मोमिनीन। मैं अपने आप को रोक रहा हूँ इस गहराई में जाने से, सिर्फ इतना याद रखें माह मुबारक रजब माह इस्तगफार और माह मग़फ़िरत। मुझे और आपको अगर खुदावंद आलम फुर्सत देता है कि दी है उसने ज़िंदगी अता की, माह मुबारक का रजब आया, मुझे और आपको अपने आप को अपने वजूद को मुअत्तर करना है इस्तग़फ़ार करके, ताकि अपने गुनाहों की बदबू से खुद हम परेशान ना हों। चलें बात आइए तो सुनते जाइए, हमने प्रॉपर मुख्तलिफ कामों को अंजाम दिया है किसी ख़ास नतीजे तक पहुँचने के लिए, लेकिन फिर भी जो है वो नतीजा हम देख नहीं पाते, मंजिल तक नहीं पहुंच पाते, परेशान रहते हैं, अक्सर सोचते हैं कि ऐसा क्यों, या अपने से बड़े या जानने वाले से हम दरियाफ्त करते हैं लेकिन नहीं मालूम हो सकता। मौला का ये फरमान बतलाता है, हमारी और आपकी रहनुमाई करता है, कहा देखो तुम्हारे बहुत सारे काम जो ज़ाहरी तौर पर तुम तमाम शराइत के साथ अंजाम देते हो मगर नतीजा खातिर खा देख नहीं पाते, जानते हो उसका राज क्या है।
का मौला नहीं जानते, का उसका राज है तुम्हारे गुनाह। तुम्हारे गुनाह उस काम को नतीजा और नतीजा बख्श करार नहीं दे पाते, तुम्हारे गुनाह हैं। ये तीन चीज़ें जो हया तक पहुँचे। चौथी चीज़ कि जिसकी नस्बत खुदावंद आलम अपने हबीब से कहता है कि जो हमें इस महीने के अंदर नज़र आती है, अक्लो माला बुद्दा मिन का इतना खाना खाओ जितनी ज़रूरत है। माह मुबारक रजब माह सियाम है, रोज़े का महीना है, सब जानते हैं। फ़कर इशारा करूँगा, अगरचे औलिया खुदा इस महीने में, बाद के महीने में और माह मुबारक रमज़ान तो वाजिब है रोज़ा रखना, इन दो महीनों में खुसूसी अहतमाम किया करते थे। और अब भी जो औलिया खुदा हैं वो यही अहतमाम करते हैं कि पूरा माह रजब और पूरा माह शाबान रोज़ों में और इबादतों में बसर करते हैं। लेकिन आइमा अथार की रिवायात मौजूद हैं, तीन रोज़े रख लें आप, एक रोज़ा रख लें क्या होगा? का निजात, निजात है। अगर आप तवज्जो कर रही हो, आप बहने, आप खहारा, एक जुमला मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा हदीस का कि जो आपने सुना होगा रजब के हवाले से, कि पूरे साल में कितने महीने हैं? 12 महीने। 12 महीनों में एक महीना जिसका तस्करा खुदावंद आलम ने कुरान मजीद में किया है, वो है माह मुबारक रमज़ान। लेकिन रिवायात के दरमियान जिस महीने की अजमत ज़्यादा दिखाई देती है वो है माह रजब। अजीब है वो एक जुमला के जो रिवायत के ज़रिए से मिला है, का रोज़े महशर मुनादी निदा करता हुआ सुनाई देगा मैदान हश्र में। का उसकी निदा क्या होगी? का निदा होगी ऐनर रजबियू, का अहले रजब को जा, अहले रजब कहाँ है? मुनादी निदा नहीं करेगा ऐनर शाबानियों ऐनर रमजानियों, अहले शाबान कहाँ है, अहले रमज़ान कहाँ, अहले रजब कहाँ? क्यों आखिर ऐसा है? इस क्यों का जवाब मुख्तसर ये है कि याद रखें, जो रजब को, यानी जो भी इंसान मर्द हो या औरत, रजब को पा ले और उसे पाने में कामयाब हो जाए, तो याद रखें शाबान उसके हाथ में है और रमज़ान उसके हाथ में। मैं मिसाल दूंगा छोटी सी, ऊपरी सतह पर अगर जाना हो हमें तो किस तरह से जाएंगे? सीढ़ियों के ज़रिए से जाएंगे, खूब स्टेप बाय स्टेप ऊपर जाएंगे, कुछ जब तक जो क्या है पहला स्टेप, उसके बाद दूसरा स्टेप, जब तक तीसरा स्टेप, यहाँ तक कि आखिरी स्टेप तय नहीं करेंगे उस वक्त तक ऊपर नहीं जा सकते। माह रमज़ान अगर किसी को चाहिए माह रमज़ान तक पहुंचना है, वाकई पहुंचना है, नहीं है कि मसलन अब एक महीने बाद माह मुबारक रमज़ान आ जाएगा, ये नहीं। माह रमज़ान में पहुंचना हो हकीकी सूरत में, कि खुद इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह अहदीस की रोशनी में माह रमज़ान की नस्बत ये कहते हुए नज़र आते हैं, का जो शख्स माह रमज़ान को क्रॉस करता है वो आईने की तरह साफ हो जाता है, वो अपनी सूरत को देख पाता है, अपनी हकीकी तस्वीर को देख पाता है। लेकिन अगर माह मुबारक रमज़ान गुजरे जिस तरह से पहले था वैसे ही अब है, कब वो इंसान बदबख्त है। लेकिन अगर हम देखना चाहें रिवायात के ज़रिए से कि हम माह मुबारक रमज़ान को इस अंदाज़ में कैसे पा सकते हैं, तो कहा रजब को पा लो। रजब को कैसे पाएँ? का रजब को अगर पाना है तो अपने आप को पहले पाएं कि मैं क्या हूँ, कहाँ से आया हूँ, किस लिए आया हूँ और कहाँ जाना है। अमीरुल मोमिनीन का बयान है
का हर शख्स के पास तीन सवाल के जवाब होने चाहिए। मिन आइन फी आइन एला आइन, कहाँ से आया है, किस जगह पर आया है, कहाँ जाना है उसे। माह मुबारक रजब अजीज़ों, मुझे और आपको इन तीन सवालों के जवाब देता हुआ नज़र आता है। सोचें, दुआएं जब पढ़ें तो खूब तवज्जो के साथ पढ़ें। बस अक्ल मा लाबुद्दा मिन हदीस मेराज। चंद दकीके और लूँगा मैं आपके, अगर आप मेरे साथ हैं बुलंद आवाज़ से सलावात भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद का। बस इतना खाना खाएं जितनी ज़रूरत है, लेकिन जो है खबरदार, जो है आप घर जाके मत कहिएगा आज मौलाना ने ये कहा है कि खाना कम खाना है बस भूखे रहे। नहीं, खाना खाइए जितनी ज़रूरत है। मुझे और आपको अगर वाकयान अपने आप को करार देना है, बनाना है, तो खुदावंद आलम यही कहता है। ये मैंने जो है नकल कौल किया है, खुदावंद आलम ने हदीस मेराज में अपने हबीब से गुफ्तगू करते हुए कहा है। बहस आइए, एक जुमला कहूँगा, एक रिवायत और मजीद है, वो ये कि अगर किसी को जो है साहिब हिकमत होना है तो तीन काम अंजाम दे। कम खाए यानी उतना खाए जितनी ज़रूरत है, हदीस है ये इरशादुल कुलूब की, उर्दू में ट्रांसलेशन हो चुका है उसका, ज़रूर जो है पढ़े जाकर, इरशादुल कुलूब आगे तेलमी की है। रसूल खुदा का फरमान है का कोई अगर साहिब हिकमत होना चाहता है मर्द हो या औरत का, तीन काम अंजाम दे, उतना खाए जितनी ज़रूरत है, उतना बोले जितनी ज़रूरत है, उतना सोए जितनी ज़रूरत है। यानी कम खाना, कम बोलना, कम सोना। खुदावंद आलम ने इस हदीस मेराज में यही कहा है। एक और मतलब कि जो पांचवा मतलब है का खामोशी का, ए हबीब मैं अपने बंदे को अपना बंदा उस वक्त करार देता हूँ कि जब ज़रूरत के वक्त बोलता है और जब ज़रूरत नहीं होती खामोश हो जाता है। समतुम यकुफ़ अम्मा ला यानी है, समत स्वाद से है, खामोशी जितनी ज़रूरत है उतना बोलना, बकिया खामोश। यहीं पर ही जो है रोक कर मैं कहूँगा, हम कितनी गुफ्तगू करते हैं, कितना कलाम करते हैं। बहुत माजरत के साथ आप जो जुमला अदा करने जा रहा हूं, फजूल बातें कि जिसकी जरूरत नहीं हम और आप अदा करते हैं कलाम को। खुदावंद आलम कुरान मजीद में भी कहता है, रिवायात के जरिए से भी मालूम है, और यही रिवायत जो हदीस मेराज का हिस्सा जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया, समतुम यकुफ़ अम्मा ला यानी है का, ए हबीब मेरा बंदा उस वक्त मेरा बंदा होता है चाहे मर्द हो या औरत, कि जब ज़रूरत होती है उस वक्त गुफ्तगू करता है, जब ज़रूरत नहीं होती गुफ्तगू नहीं करता है। को क्या चीज़ है का ज़रूरत के वक्त गुफ्तगू करना इबादत, और ज़रूरत अगर ना हो खामोश रहना इबादत। हदीस में हिकमत के 10 दर्जे हैं, 9 दर्जे खामोशी में, 1 दर्जा बोलने में है, और उस 1 दर्जे में भी वहाँ बोलना है जहाँ ज़रूरत है, वरना खामोशी ही खामोशी। ये 5 चीज़ें, 2 चीज़ें बाकी रह गई। का युबग़िज़ु दुनिया का मेरा बंदा ए हबीब वो है कि जो दुनिया से नफरत करता है, दुनिया को अच्छी निगाह से नहीं देखता। का क्यों बारे लहा फा इन बुग्ज़ी लहा, इसलिए कि मैं दुनिया को से नफरत करता हूँ, दुनिया को मैंने दिल नहीं दिया, खुदा कहता है। का दुनिया से मुझे नफरत है, जब खुदा को नफरत है तो बंदों को जो है नफरत होना चाहिए। ये 6 और 7वीं और आखिरी चीज़ कि रजब का महीना मुझे और आपको आमादा करता है इसी काम के लिए। इस पूरे माह रजब में देखें विलादत के अय्याम बहुत ज़्यादा हैं, इमाम अथार के
مختلف مناسبتیں ہیں، مختلف ائمہ کی ولادت کے ایام ہیں۔ خداوند عالم حدیث کے آخر میں کہتا ہے ساتواں حصہ، یحب الاخیار فإن حبی لہا، کہا میرا بندہ وہ ہے کہ جو اہل خیر سے محبت کرتا ہے، اچھے لوگوں سے محبت کرتا ہے۔ اہل بیت کی محبت سے بڑھ کر کس کی محبت ہوگی؟ لیکن عزیزان من، ماہ مبارک رجب کس طرح سے مجھے اور آپ کو آمادہ کرے اس حوالے سے، تو میں اور آپ ائمہ اطہار کی، خصوصاً ان ایام میں جن کی ولادت ہے، ان کی جو ہے سیرت کو ملاحظہ کریں، ان کی تاریخ کو ملاحظہ کریں، ان کی حیات طیبہ کو ملاحظہ کریں۔ ان کی حیات طیبہ کو ملاحظہ کر کے ہم اپنے آپ کو ملاحظہ کریں، آئینے کی صورت میں اپنے سامنے رکھیں سیرت کو، کہ ائمہ اطہار نے اپنی زندگی کے گوشہ و کنار میں کس طرح سے کون سا عمل انجام دیا اور کون سے عمل سے پرہیز کیا۔ ائمہ اطہار کی ظاہری زندگی اور باطنی زندگی دونوں کو ملاحظہ کریں۔ دونوں کے لیے، کہ مرد ہو یا عورت، ظاہری زندگی باطنی زندگی ائمہ کی حجت ہے۔ عزیزان من، جب تک ہماری اور آپ کی آنکھیں کھلی بھی ہیں ہمیں اور آپ کو احساس نہیں ہوتا، لیکن یہ آنکھیں جب بند ہوگی اس وقت احساس ہوگا کہ ہائے واویلا، اب کیا ہوگا۔ آخری دو تین جملے باتیں مجھے بہت کرنا تھی، وقت ہمیں کم ملا۔ اسی دنیا کے اندر عزیزوں، اگر کوئی شخص چاہے، پھر دوبارہ عرض کروں گا، مرد ہو یا عورت، اپنے آپ کو بنا سکتا ہے، سنوار سکتا ہے، اس مقام پر پہنچا سکتا ہے کہ جس مقام کو فنا فی اللہ بقا باللہ کہا جاتا ہے، کہ اپنے آپ کو اللہ کی ذات میں فنا کر دو، ہمیشہ کے لیے باقی ہو جاؤ گے۔ قرآن مجید کی آیت ہے سورہ نحل آیت نمبر 97، ملاحظہ کریں جا کر کہ خداوند عالم نے صاف ستھرے الفاظ میں کہا، کوئی سخت بات نہیں کہی، بڑی آسان ہے، بس ہمیں اور آپ کو کمر بستہ ہونا ہے، آمادہ ہونا ہے، قصد کرنا ہے۔ خدا کیا کہتا ہے؟ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، کا جو شخص بھی، چاہے مرد ہو یا عورت، نیک عمل انجام دے، غور سے سنیے گا، نیک عمل انجام دے اور ساتھ ساتھ جو ہے ایمان کی بنیاد کو ہموار کرے، ایمان اور عمل صالح دو چیزیں، ان دو چیزوں کو پلس کر کے خداوند عالم نے وعدہ دیا ہے ہم سب کو، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً، کا ایسے انسان کو ہم ایسی زندگی سے ہمکنار کریں گے جو پاک و پاکیزہ زندگی ہوگی۔ یہ میں نے نقل قول کیا ہے، ہمارا اپنا قول نہیں ہے، خداوند عالم کا فرمان ہے کہ مجھے اور آپ کو ایمان اور ایمان کی بنیاد پر عمل صالح انجام دینا ہے۔ فاؤنڈیشن مضبوط کریں، بنیاد مضبوط کریں، عقیدہ مضبوط کریں، اس عقیدے کی مضبوطی کے بعد عمل جو آئے گا وہ بہت ہی عمدہ ہوگا۔ یاد رکھیں، کیسے ممکن ہے کہ ہم اپنا عمل جو ہے اس ایمان کی بنیاد پر انجام دے سکیں کہ جو ایمان مضبوط ہو؟ دوسرے الفاظ میں ایمان کیسے مضبوط ہو؟ ایک جملے کے اندر، ہم اور آپ سب کے سب خدا کو حاضر و ناظر جانیں، دیکھنے کے لحاظ سے، سننے کے لحاظ سے، سوچنے کے لحاظ سے۔ اگر میں نے اور آپ نے اپنے آپ کو پابند کر لیا اس حوالے سے کہ خدا دیکھتا ہے، خدا سنتا ہے، خدا ہر جگہ حاضر و ناظر ہے، عزیزان من، زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، بس ایک جملہ، 124,000 پیغمبر، اس کے بعد ائمہ اطہار، ائمہ اطہار اور اہل بیت، اور اہل بیت کے درمیان جناب سیدہ کو ملاحظہ کریں، وہ کون سی چیز تھی تمام انبیاء میں، تمام ائمہ میں، جناب سیدہ میں،
कि जिसकी बुनियाद पर उन्होंने अपने आप को महफूज रखा खुदा के गुनाह को, खुदा की निस्बत गुनाह को अंजाम देने के लिहाज से, वो है खुदा का हाजिर और नाजिर जानना। अगर मैंने और आपने खुदा को हाजिर और नाजिर जाना तो यकीन करें हम इसी दुनिया के अंदर उस मकाम को पा लेंगे कि जो मकाम खुदा ने मेरे और आपके लिए करार दिया है। नहजुल बलागा में मौलाए कायनात एक खुतबे के दरमियान इरशाद फरमाते हैं, कब मैं अली तुम्हें वादा देता हूँ कब जो फराइज खुदा ने तुम्हारे ऊपर लाजिम करार दिए हैं अंजाम देने के लिए, यही नमाजें यही रोज़े जो वाजिब हैं, यही वाजिब नमाजें का इसे तुम प्रॉपर तौर पर अंजाम दे दो, मैं ज़मानत लेता हूँ उस मकाम की कि जिस मकाम के लिए तुम्हें खल्क किया गया है। ये मौला फरमाते हैं मुझे और आपको बस आमादा करना है अपने आप को। और खुदावंद आलम ने रजब का महीना, शाबान का महीना तैयारी के महीने करार दिए हैं ताकि हम और आप पूरी तैयारी के साथ माह मुबारक रमज़ान में दाखिल हों, और जैसे ही माह मुबारक रमज़ान में दाखिल हों और उसके बाद वो तमाम हो, हम आईने की तरह साफ हो जाएं, हर शख्स अपने आप को मुलाहिज़ा कर सके इंशाअल्लाह। खुदावंद आलम से दुआ है कि हम और आप सब इस महीने को अच्छे अंदाज़ में दर्क कर सकें और उसके बाद माह मुबारक के शाबान को, ताकि माह मुबारक रमज़ान में कामयाबी के साथ दाखिल हो सकें। सलावात भेजे मोहम्मद। अगर कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, अगर टाइम है तो। कुछ सवाल है? खूब, अगर नहीं है तो बुलंद आवाज़ से सलावात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद।